इस ठंड ने कर दी है हालत ख़राब। मतलब जुकाम खांसी इतना गंदा सा हो गया है। तो चले आज बनाते हैं एक काढ़ा और उस काढ़े को पीते हैं, ठीक है। तो वेरी बेसिक काढ़ा है, तो काम करता है, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है उस काढ़े से। और धुंध देख रहे हो, इतनी ज़्यादा धुंध पड़ी हुई है, जुकाम बहुत ज़्यादा हो गया है। तो कहीं से सबसे पहले हमको ढूंढने हैं अमरूद के पत्ते। तो सबसे पहले अमरूद के पत्ते ले आते हैं। तो अमरूद के पत्ते हमको मिल चुके हैं। यहाँ से हम 4-5 अमरूद के पत्ते ले लेंगे। अमरूद के पत्तों के साथ अब हम चुनेंगे दूसरी चीज़, और दूसरी चीज़ है यहाँ पे ये गिलोई। तो गिलोई की हम एक इतनी टहनी ले लेते हैं। वैसे तो जो थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वाली होती है ना, उसका फ़ायदा होता है, पर अभी यहाँ पे इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वाली मिलना पॉसिबल। चलो ये वाली मिल गई है, ये वाली डालेंगे। तो ये आ गई हमारी गिलोई, अमरूद के पत्ते, गिलोई। और अब आती है तीसरी चीज़। तो तीसरी चीज़ है हमारी तुलसी। तुलसी के पत्ते खूब सारे निकाल लेंगे। और अब हमने यहाँ निकाल दिए तुलसी के पत्ते। सर पे टोपी लगाए बिना चली गई थी और सर मेरा एकदम बर्फ जैसा ठंडा हो गया है। चलिए, सारी जड़ी बूटियां हमारी आ गई हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ पे हमने जो जो अपना लाया है, तुलसी, अमरूद के पत्ते और साथ में ही गिलोई, इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से वॉश कर लेना है पहले। अब ये पत्ते हमारे जो है ना अच्छे से धुल चुके हैं। तो अब चाहो तो इनको ऐसे ही डाल दो, या फिर इनको थोड़ा सा ना क्रश कर लेंगे। हम इसको कूट लेंगे थोड़ा सा ना, कूट के इसका रस अच्छे से आएगा। अब ये पिसा हुआ मिक्सचर हम डाल देंगे बॉयल पानी में, ठीक है। तो इसको अच्छे से पहले यहाँ ज़्यादा भी नहीं पीसना है, बस थोड़ा क्रश कर लेना है। और इसको अब हम डाल देंगे इस बॉयल पानी में अच्छे से बॉयल होने के लिए। तो इसको हम अच्छे से बॉईल करेंगे जब तक ये हमारा पानी आधा ना रह जाए, तब तक इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। अब जब क्वांटिटी इसकी थोड़ी रह जाएगी ना, तो गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ना छान लेंगे। जितना पीना है उतना छान लेंगे। और अब इसमें डाल देंगे हम ब्लैक साल्ट, थोड़ा सा ब्लैक साल्ट डालेंगे। और मतलब सेंधा नमक, काला नमक, पिंक साल्ट कोई भी हो वो डाल देंगे। और इसको अब ना ज़्यादा ठंडा नहीं होने देंगे, गरम गरम ही इसको पी लेंगे। कोल्ड मतलब कोल्ड कफ के लिए ना बेस्ट ड्रिंक है ये, और ज़रूर ट्राई करना। और मैं इसको पीने जा रही हूँ। मेरे ज़ुकाम खांसी ने ना थोड़ी सी हालत ख़राब की हुई है। नमक डालने से अच्छा लगने लगता है। चलिए, बाय बाय।